दोस्तों गाड़ी है महिंद्रा का स्कॉर्पियो LX 2013 मॉडल है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, इसमें इशू क्या आ रहा है कि जब हम गाड़ी का चाबी ऑन करते हैं तो आप यहाँ पे दिखाएंगे, चाबी ऑन करने के बाद इसका जो लाइट है वो यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है। ठीक है, चेक इंजन लाइट ब्लिंक कर रहा है। तो यहाँ पे फोकस करके दिखाते हैं, ये अंदर में जो यहाँ पे लाइट है ये ब्लिंक कर रहा है। ठीक है, आगे एक बार और इग्निशन ऑफ करके ऑन करते हैं। देखिए ये चेक इंजन लाइट आया, लेकिन ये चेक इंजन जो है ब्लिंक कर रहा है। ये ECM का लाइट आगे चला गया, लेकिन ये चेक इंजन ब्लिंक कर रहा है, यानी कि ECM लॉक है। हुआ क्या था कि इसे धोया गया हुआ था, पानी मार दिया गया था आगे से। देखिए अभी आपको दिख रहा होगा, ये चेक इंजन ब्लिंक कर रहा है। एक बार और स्विच ऑफ करते हैं, फिर स्विच ऑन करते हैं, ये ECM का लाइट आया और ये चेक इंजन ब्लिंक कर रहा है। हम स्कैन करते हैं इस लॉन्च के स्कैन प्लस X स्कैनर से और देखते हैं क्या फॉल्ट है इसमें। इसका जो कनेक्टर है वो यहाँ पे लगा हुआ है, इसमें ये लाइन आ गया है। ठीक है, अब यहाँ पे हम सबसे पहले स्कैन प्लस X पे क्लिक करते हैं। यहाँ लोकल डायग्नोस्टिक्स में जाते हैं, ACN में जाते हैं, यहाँ महिंद्रा इंजन ओके किया मैंने। यहाँ से व्हीकल सिलेक्शन, पैसेंजर व्हीकल, स्कॉर्पियो LX है। सिस्टम सिलेक्शन में इंजन सिस्टम में जाते हैं। इंजन सिस्टम में जाके हम रीड फॉल कोड करते हैं। ये देखिए P10183, उसके बाद P06141, ये सब कोड आ रहा है। P0193, P0069, P0450, P1500, व्हीकल स्पीड आउटपुट लोड एरर, और ये P183F और P1832, जिसकी वजह से इसका इंजन लॉक है, वो फेमस कोड आ रहा है। ठीक है, अब यहाँ से हम बैक जाके इमलाइजर के अंदर जाते हैं। देखिए ये इमलाइजर के अंदर जा नहीं पा रहा है, ये व्हीकल कम्युनिकेशन एरर बता रहा है। ठीक है, अब मान लेते हैं हम इसका ये जो है ये भी क्लियर भी कर देते हैं, इसका रीड डेटा करके यहाँ से रिपोर्ट बनाते हैं, ओके करते हैं, ओके करके वापस से सेव करते हैं और यहाँ से क्लियर करके देखते हैं बैक जाके। इस पर क्लिक किया, ओके रीड फॉल कोड। देखिए अभी भी ये 2-3 कोड है, खासकर P183 या 1832। अब इसका हम कितनों कोशिश कर रहे हैं इमलाइजर में जाने के लिए, तो इमलाइजर में जा नहीं पा रहा है, ये एरर इन कम्युनिकेशन बता रहा है। ठीक है, एक चीज़ आपको और देखना है कि ये देखिए इसका लाइट हम जलाना चाह रहे हैं, जल नहीं रहा है। ठीक है, तो इसका फ्यूज चेक करते हैं, जो कि यहाँ पे रहता है, ये फ्यूज बॉक्स है इसका यहाँ पे। ठीक है, और ये इसका आपको फ्यूज बॉक्स का कवर है। इसमें ये जो सेकेंड नंबर पे है इंटीरियर लैंप रहता है। ठीक है, फर्स्ट नंबर पे दूसरा है, 10 नंबर का इंटीरियर लैंप सेकेंड नंबर पे, राइट लेफ़्ट टू राइट में। अब ये हम चेक करते हैं, निकालते हैं यहाँ से। ठीक है, ये वाला निकालते हैं। ये जो है वहाँ से देखेंगे आप, ये उड़ा हुआ है, इसका कंटिन्यूटी भी हम आपको टेस्ट करके दिखाते हैं। ठीक है, तो कंटिन्यूटी टेस्ट करते हैं यहाँ से इसका। ये कंटिन्यूटी टेस्ट, देखिए यहाँ पे कुछ नहीं दिखा रहा है, और यहाँ पे मैंने सटाया हुआ। एक और मैं फ्यूज लेता हूँ अच्छा सा, ये भी खराबी है बट मैंने इसको रिपेयर करके रखा है। ठीक है, देखिए ये फ्यूज सही है, ये फ्यूज काम नहीं कर रहा जो गाड़ी में लगा हुआ था अभी फ़िलहाल। ठीक है, अब ये काम नहीं कर रहा, इस पर कोई बीप साउंड नहीं आ रहा। हम ये अच्छा वाला फ्यूज लगाते हैं इसको। ठीक है, यहाँ पे सेकेंड नंबर पे मैं यहाँ चेंज कर रहा हूँ इसको। अब मैंने यहाँ पे फ्यूज लगा दिया है। ठीक है, आपको लाइट जला के दिखा देता हूँ। ये आपको ये देखिए, ये जो है सेकेंड नंबर, ये फर्स्ट है, ये सेकेंड है, यहाँ पे मैंने फ्यूज लगा दिया। ठीक है, अब फ्यूज लगाने के बाद अब मैं दिखाता हूँ आपको स्कैन करके यहाँ पे इमलाइजर। ओके करते हैं, यहाँ इमलाइजर पे क्लिक करते हैं। देखिए अब हमारा इमलाइजर रीड होने लगा, यानी कि जो इंटीरियर लाइट है उसका इमलाइजर के साथ कम्युनिकेशन रहता है, और वो फ्यूज उड़ जाता है तो वो कम्युनिकेट नहीं करता और रीड नहीं करता। अब यहाँ पे रीड करते हैं, देखिए ये B2F4500, B2F400 नो SIM चैलेंज एंड
15-17 का कोड आ रहा है। इसका रिपोर्ट बनाते हैं, तो करते हैं और सेव कर लेते हैं हमारा रिपोर्ट। ठीक है, देखिए आपका ये रिपोर्ट है, ये तीनों फॉल्ट आ रहा है एनालाइजर में। और बाकी आपको हम यहाँ से क्लियर भी करके दिखाते हैं, इसको क्लियर हो रहा है कि नहीं वो भी देख लीजिए। तो अभी क्लियर हो गया, एक कोड बच गया। वापस से हम EMS में जाके क्या फॉल्ट है वो दिखा देते हैं आपको। रीड फॉल्ट कोड, अभी देखिए ये P18 183 F1832 का कोड है, जा नहीं रहा। ठीक है, कितना भी क्लियर करते हैं ये भी नहीं जा रहा। अब दोनों स्कैन होने लगा। ठीक है, अभी भी कोड नहीं जा रहा। तब यहाँ से बैक जाते हैं, इंजन हमारा ऑन है, देखिए यहाँ पे ये लाइट ब्लिंक कर रहा है। अब इसको यहाँ से बैक जाते हैं पूरी तरीके से। ठीक है, यहाँ हम जाएंगे हॉट फंक्शन एनालाइजर, न्यू एनालाइजर, EMS ECU अनलॉक, ऑटो आइडेंटिफाई, ये इस पर क्लिक करते हैं। अब ये EMS ECU अनलॉक सक्सेसफुल हो गया। स्विच ऑफ करने के लिए बोला 1 मिनट के लिए। ठीक है, हम यहाँ से स्विच ऑफ करते हैं और 1 मिनट वेट करते हैं, तब तक वीडियो को पॉज करते हैं। ठीक है, अब ये देखिए मेरा स्विच ऑफ हो गया है। 1 मिनट वेट करते हैं। तो लगभग 1 मिनट वेट करने के बाद हम अभी इसको स्विच ऑन करते हैं। यहाँ से हमने ECM अनलॉक कर दिया है, अपना जो लॉन्च का स्कैन प्लस एक्सेस करना था। ठीक है, अब आपको दिखाते हैं यहाँ पे, ये हमने चाबी लगाया, इग्निशन ऑन किया। अब देखिए मीटर पे ये दोनों लाइट आके चली गई। ठीक है, अब एक बार न्यूट्रल चेक कर लेते हैं। ठीक है, न्यूट्रल है और गाड़ी सेल्फ मारते हैं। देखिए गाड़ी स्टार्ट हो गई, क्योंकि हमारा सेल्फ भी नहीं लगा था। अब यहाँ गाड़ी सेल्फ लेने लगा और गाड़ी स्टार्ट हो गया और कोई चेक इंजन वगैरह नहीं आ रहा है। एक बार हम आपको वापस से स्कैन भी करके दिखा देते हैं। व्हीकल सिलेक्शन, पैसेंजर व्हीकल, स्कॉर्पियो LX L3 कोड। अब यहाँ से सब हिस्ट्री में आ गया है। यहाँ से इसको रिपोर्ट बना के करके और यहाँ से क्लियर कर लेते हैं। देखिए अब ये ईमो वेरिएंट कोड आ रहा है, इससे कोई लेना देना नहीं है गाड़ी का स्टार्ट होने से। ठीक है, अब ये देखिए जो लाइट नहीं जल रहा था, अब ये लाइट भी जलने लगा। ठीक है, लाइट जल रहा है। तो ये हमारा एक इशू आता है, अगर आपका यहाँ से जो इंटीरियर लाइट का जो फ्यूज है उड़ जाएगा, तो आपका कितना भी ECM अनलॉक कीजिएगा, गाड़ी ECM अनलॉक नहीं होगा, सेल्फ नहीं लगेगा गाड़ी, और आपका गाड़ी कंटिन्यू लॉक ही रहेगा। और इसका कारण है कि गाड़ी का जो इंटीरियर लाइट का फ्यूज है वो उड़ जाता है। और किसी आपको पानी नहीं मार दीजिएगा, अंदर से वायरिंग शॉर्ट हो जाता है, ये होता है, या फिर बार बार शॉर्ट लगने की वजह से हो जाता है। तो इस तरीके से मैंने अपना जो स्कॉर्पियो LX था वो इसका जो ये स्कैनर है लॉन्च का स्कैन प्लस X, उससे यूज़ करते हुए मैंने इसके प्रॉब्लम को सॉल्व किया और गाड़ी को स्टार्ट किया। ये इसका डिटेल्स है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।